ए अल्लाह, हम तुझसे मुहर्रमुल हराम के इस बाबरकत महीने में तेरी रहमत, बरकत और मग़फ़िरत का सवाल करते हैं। हमारे तमाम गुनाह मुआफ़ फरमा, हमारे दीन, दुनिया और आखिरत की इस्लाह फरमा, हमें सच्ची तौबा, नेक आमाल और अपनी रज़ा नसीब फरमा। हमारे वालिदैन, अहले खाना और तमाम मुसलमानों की हिफाजत फरमा, बीमारों को शिफा दे, मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा, हमारी परेशानियां दूर फरमा और हमें अपने नेक बंदों में शामिल फरमा। आमीन।